ऑर्डर किया है मीवी रोम 2 जो अमेज़ॉन से किया है, और ये उसकी पैकिंग है, बहुत ही बढ़िया की है अमेज़ॉन वालों ने। और हम इसे अनबॉक्सिंग करने वाले हैं आज। हाँ रुक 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 एक मिनट रुक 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 एयरफोन और चालू करी, कोई और नहीं बोलेगा। ये है पैकिंग और हम इसे कट कर रहे हैं। ये हो गई है कटिंग, बहुत ही तगड़ी कटिंग हो गई। और ये हमारा मीवी रोम 2 है, ये इसका बिल है। और अब हमें इसे ओपन करके देखेंगे कि क्या क्या है इसके अंदर। वाव, मैट कलर में बॉक्स है, ब्लैक कलर। और ये है उसकी बॉक्स, इसके अंदर मीवी का ये पैक है। और ये थोड़े कैमरा को दिखा सकती है मीवी का बैजिंग बैज के डिटेल्स है। और ये है हमारा प्रोडक्ट, सेम कलर आ गया। हाँ, और बॉक्स के अंदर 2 केबल है, एक ऑक्स केबल है और एक चार्जिंग पोर्ट है। और ये हमारा स्पीकर है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। क्या था नीचे का? इसके फ्रंट है वो एल्युमिनियम का है। कैमरा को दिखा के बता। और ये पोर्ट है, चार्जिंग पोर्ट और ऑक्स केबल का। और ये बैक साइड में आपको लोगो दिखेगा। और ये बॉडी है जो ये वो रबड़ की है और मैट कलर में है, ब्लैक। हमने ब्लैक ऑर्डर किया था। और सिल्वर एल्युमिनियम ग्रिल है आगे की, और ये लोगो है। और 4 बटन्स है, पावर, प्ले, वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम माइनस। और आप देख सकते हैं। और ये हमें कैरी करने के लिए एक तंगनाई दे दिया है। ये केबल भी इसको सही से दिखा देना। जैसा कि आप जानते हैं फ्रेंड्स कि ये मीवी जो है इंडियन कंपनी है, जिसके फाउंडर और को फाउंडर वगैरह की साइन वाइन है। और ये हमें थोड़ा इंकरेज करने के लिए कार्ड दिया। और ये 1 ईयर वारंटी कार्ड है। हाँ भगवान। और ये हमारा स्पीकर है, इसका अंदर पावर दिया गया है और ब्लूटूथ मोड है, फुल वॉइस। अब हमें इसे पेयर करना पड़ेगा डिवाइस से अपने। 2 मिनट रुकिए, देखिए ये लाइट ब्लिंक हो रही है, यानी कि आपका डिवाइस कनेक्ट नहीं हुआ। सो फ्रेंड्स, इसके अंदर कुछ स्पेसिफिकेशन दी गई है जो यहाँ पे लिखा गया है बैक साइड में। सबसे पहले तो इसमें एक सुपर सॉलिड बास विथ पावर फुल ड्राइवर्स है। और ये प्रीमियम बिल्ड विथ मेटेलिक ग्रिल है, ये ग्रिल जो है मेटेलिक है। और 2 रूम स्पीकर है और डबल साउंड के लिए दिए गए हैं। और सबसे ज़रूरी बात कि ये पोर्टेबल है। और ये उसी के साथ साथ वाटरप्रूफ और डस्ट प्रूफ, जो इस प्राइस रेंज में कोई स्पीकर नहीं देता है। और सबसे ख़ास बात, पोर्टेबल होने के साथ साथ ये बैटरी लाइफ भी इसकी बहुत बढ़िया है। मीडियम रेंज पे आप अगर इसे बजाते हैं तो ये 24 घंटे तक चलेगा। और इसके अंदर एक बहुत ही लार्ज कैपेसिटी वाली बैटरी जो 2000 mAh की है। और सबसे मेन बात, ये प्राउडली मेड इन इंडिया है। टेस्टिंग के लिए हमने सॉन्ग प्ले किया है, आप देख ही सकते हैं। अब इसका वॉइस रेंज बढ़ा रहे हैं, बजा भी फुल कर आवाज।
जूम का फर्क है, जूम मत कर।